अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ डॉक्टर आयशा। आज मैं आपको कोलेड्रिक्स सिरप के बारे में फुल रिव्यू दूंगी। वीडियो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। आज इसके हम कोलेड्रिक्स सिरप के बेनिफिट्स, यूजेस, कंडीशंस कि किन कंडीशंस में इसको यूज़ किया जा सकता है और इसके बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे और डोज़ के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसको किस किस कंडीशंस में हम यूज़ कर सकते हैं। फ्लू, फीवर, कफ और कोल्ड वगैरह की सूरत हाल में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि इस तमाम मसले मसाइल, बीमारियां जो मौसमी तब्दीली की वजह से लाहक होती हैं, लाइक कफ, फीवर, कोल्ड वगैरह मौसमी तब्दीली की वजह से ही लाहक होती हैं, इन सब को मुकम्मल तौर पर इन सब का इलाज करने के लिए कोलेड्रिक्स सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद है। मौसमी तब्दीलियों की वजह से जितनी भी बीमारियां पैदा होती हैं उन सब का ख़ात्मा करने के लिए ये सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद है। किसी भी एज में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, यानी कि बड़े हैं, चिल्ड्रंस हैं, अडल्ट्स हैं, एवरीवन यूज़ कर सकता है इसको। वेरी इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट हैं इसके। और बच्चों में, बड़ों में और बूढ़ों में चेस्ट इन्फेक्शन हो जाती है, चेस्ट इन्फेक्शन का मुकम्मल इलाज इस सिरप में आपको मिलेगा। अब इसके डोजेज के बारे में बात करते हैं तो बच्चों के लिए 1 चम्मच सुबह और शाम में, और बड़ों के लिए, अडल्ट्स के लिए 1.5 चम्मच सुबह शाम। और ये था इसका मुकम्मल रिव्यू कोलेड्रिक्स सिरप का। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।